بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو آج ہمارا لیکچر نمبر ہے 22. آج کے جو لیکچر ہے ہمارا جو ٹاپک ہے اس پہ جانے سے پہلے ایک دفعہ دیکھیں ہم نے لاسٹ لیکچر میں کیا کیا تھا. لاسٹ لیکچر میں ہم لوگوں نے ایکسپیکٹڈ ویلیو فائنڈ کی تھی اور ہم نے کہا تھا کہ ایک امپورٹنٹ پیرامیٹر ہے, ایک امپورٹنٹ اسٹیٹسٹیکل ویلیو ہے جو کہ ہم اسٹیٹسٹکس میں بھی فائنڈ کرتے ہیں, جس میں ہم نارملی اس کو مین بلاتے ہیں. اور ہم جس وقت اس کو رینڈم ویریبلس کے لیے یوز کرتے ہیں تو ہم اس کو نارملی ایکسپیکٹڈ ویلیو کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ایک امپورٹنٹ پیرامیٹر ہے جس وقت ہم کسی بھی رینڈم ویریبل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اب آگے چلتے ہیں تھوڑا سا, ٹھیک. آج ہم جو ٹاپک دیکھیں گے وہ ہے ہمارے پاس فنکشنز آف رینڈم ویریبل, ٹھیک ہے. فنکشنز آف رینڈم ویریبل سے کیا مراد ہے کہ ہمارے پاس کوئی بھی فنکشن ہے, فنکشن y از اکول g آف x, ٹھیک ہے. سو یہاں پہ y ایک رینڈم ویریبل ہے اور x بھی رینڈم ویریبل ہے. آف رینڈم ویریبل x از اندر رینڈم ویریبل, ٹھیک, کہ جو y ہے وہ فنکشن ہے جی آف ایکس کا, اور جی آف ایکس جو ہے ہمارے پاس یہ جو رینڈم ویریبل ایکس کا فنکشن ہے, ٹھیک. سو دا پی ایم ایف پی وائی آف وائی کین بی ڈرائیوڈ فرام پی ایکس آف ایکس اینڈ جی آف ایکس, ٹھیک. اب اس کی سمپل جو ایگزامپل ہے وہ اس طرح, جیسے ہم اگر پوسٹ پیڈ کوئی موبائل فون یوز کر رہے ہیں تو اس پہ ہم انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں یا ہم کال کرتے ہیں, منٹس یوز کر رہے ہیں, ٹھیک. سو منٹس یوز کرنا یا انٹرنیٹ یوز کرنا ایک رینڈم ویریبل ہے, ٹھیک. اور اگر ہم اس کی پرائز کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ ایک اور رینڈم ویریبل بن جاتا ہے, ٹھیک. اب اس چیز کو جب دیکھتے ہیں ہم, تو وائی جو ہے ہمارے پاس جسٹ لائک یہاں پہ ہم نے لکھا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ کسی اور رینڈم ویریبل سے آتا ہے, ٹھیک ہے. تو سم ٹائمس وائی جو ہے ہم, جو کہ جی آف ایکس سے آ رہا ہے, اس کو ہم کیا کہتے ہیں جی, ڈرائیوڈ رینڈم ویریبل, ٹھیک ہے. سو وائی کو سم ٹائمس ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ ڈرائیوڈ رینڈم ویریبل ہے, کیونکہ یہ ڈرائیو کیا جاتا ہے کسی اور ویریبل سے, ٹھیک ہے. سو ڈرائیو رینڈم ویریبل کی ہم ڈیفینیشن لکھ لیتے ہیں. ڈرائیوڈ رینڈم ویریبل, ٹھیک, یہ کیا ہوتا ہے جی, کہ ایچ سیمپل ویلیو وائی آف ڈرائیوڈ random variable y is a mathematical function g of x of a sample value x of another random variable x, ٹھیک. So we adopt the notation y is equal to g of x to describe the relationship between two
रेंडम वेरिएबल्स, ठीक। सो ईच सैंपल वैल्यू वाई ऑफ अ डिराइव्ड रेंडम वेरिएबल वाई इज मैथमेटिकल फंक्शन जी ऑफ एक्स, ठीक। कि जो मैथमेटिकल फंक्शन है जी ऑफ एक्स, वहाँ से हम इसको ड्राइव करते हैं ऑफ अ सैंपल वैल्यू एक्स ऑफ एनदर रेंडम वेरिएबल एक्स, ठीक। सो वी अडॉप्ट द नोटेशन वाई इज इक्वल टू जी ऑफ एक्स टू डिस्क्राइब द रिलेशनशिप बिटवीन द टू रेंडम वेरिएबल्स, ठीक है। सो ये दो जो रेंडम वेरिएबल्स हम लेते हैं एक्स और वाई, उन दोनों के दरमियान रिलेशन को डिफाइन करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। अच्छा, इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। अच्छा, तो ये एग्जाम्पल है 3.25। इसमें क्या कहते हैं जी कि पार्सल शिपिंग कंपनी ऑफर्स अ चार्जिंग प्लान $1 फॉर द फर्स्ट पाउंड, ठीक है। हम पार्सल भेज रहे हैं तो उसके लिए जो उसको चार्ज करते हैं पहला पाउंड होगा तो उसके लिए $1 लेंगे, $0.9 फॉर द सेकेंड पाउंड, और दूसरा पाउंड जो वेट आएगा उसका उसके लिए $0.9 एटसेट्रा एंड सो ऑन डाउन $2.6 फॉर द फिफ्थ पाउंड, ठीक। कि 5 पाउंड तक वो 10-10 सेंट कम करते जाएंगे, ठीक है। फॉर मीन्स फर्स्ट पाउंड के लिए $1, अगर 1 पाउंड का ही हमारे पास पार्सल, अगर 2 पाउंड का है तो हमारे पास क्या होगा, पहले पाउंड का $1, दूसरे का 0.9, तो टोटल $1.9 लेंगे, इस तरह सो ऑन। अच्छा, विद राउंडिंग अप फॉर अ फ्रैक्शन ऑफ अ पाउंड फॉर ऑल पैकेजेस बिटवीन 6 and 10 pounds, ठीक है। 6 pounds से लेकर 10 pounds तक जितने भी पार्सल होंगे तो द शिपर विल चार्ज $5 पर पैकेज। तो शिपर क्या करेगा, $5 पर पैकेज से चार्ज करेगा। इट विल नॉट एक्सेप्ट शिपमेंट्स ओवर 10 pounds, 10 pounds से ज़्यादा की जो शिपमेंट्स हैं ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। सो हमने क्या करना है, फाइंड अ फंक्शन वाई इज इक्वल टू जी ऑफ एक्स फॉर द चार्ज इन सेंट्स फॉर सेंडिंग वन पैकेज। एक पैकेज को भेजने के लिए हमारे पास जो फंक्शन है इसमें वो हमने इसको ड्राइव करना है, ठीक है। सो इसको हम थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में लेके चलते हैं, ठीक है। सो लेट्स लुक स्टेप वन, इसमें हम देखते हैं क्या करेंगे कि हमारे पास पहले देखते हैं प्राइस, एक मिनट, इसको ये वेट आ जाएगा, ठीक, यहाँ पे प्राइस आ जाएगी, ठीक है। सो पहले हम ये दो कॉलम फिल कर लेते हैं, ठीक। सो पहले हमारे पास अगर वेट जो है हमारे पास पाउंड्स में, ठीक है, तो पहले पाउंड के लिए हमारे पास जो प्राइस है वो प्राइस हम इसमें, क्योंकि हमें सेंट्स में हमने फाइंड करनी है, ठीक है। सो तो $1 में 100 सेंट्स होते हैं तो हमारे पास 100 सेंट्स लगेंगे, ठीक है, 100 सेंट्स। और फिर अगर 2 पाउंड का वेट है हमारे पास पैकेज है तो उस पर क्या आएगा, 190 सेंट्स, ठीक। 3 पाउंड का अगर हमारे पास वेट है तो फिर इसमें 80 सेंट्स और ऐड हो जाएंगे, 270 सेंट्स हो जाएंगे, ठीक। इसी तरीके से 4 के लिए जो हमारे पास है, ठीक, वो हमारे पास क्या आ जाएगा, इसमें 80 के बाद 70 जमा हो जाएंगे सेंट्स, तो 340 सेंट्स। इस तरीके से 5 के लिए हमारे पास क्या आ जाएगा, 400 सेंट्स, ठीक। अब इसको फंक्शन की फॉर्म देना, क्योंकि 6 से जो 10 तक है वो हमारे पास फिक्स्ड अमाउंट है $5 की, मींस 500 सेंट्स हमारे पास उसकी चार्जेस होंगे, ठीक। सो इसको थोड़ा सा हम सिस्टमेटिक वे में देखने की कोशिश करते हैं कि 1 pound है तो वो 100 सेंट्स में ही आ जाता है, ठीक है। लेकिन 2 है तो अब इसको 190 बनाना है हमने, ठीक है। तो 190 बनाने के लिए थोड़ा सा हम लाजमी नहीं है कि ये जो मैं फंक्शन बना रहा हूँ आपका भी सेम फंक्शन बनेगा, ठीक है। आप कोई और टेक्निक भी यूज़ करके फंक्शन बना सकते हैं, बट इट मस्ट सेटिस्फाई जो भी आपका फंक्शन है तमाम वैल्यूज को सेटिस्फाई करना चाहिए, ठीक है। सो 2 into 95 minus 5 तो ये बन जाता है 190 सेंट्स, ठीक। अच्छा सॉरी, ये 100 minus 5, ठीक है। सो 95 into 2 is 190। सिमिलरली 3 के लिए भी हमारे पास आ जाएगा 100 minus 10, ठीक। सो 90 into 3 270,
इसी तरीके से 400 माइनस 15, ठीक, और इसी तरीके से 5 के लिए हमारे पास 100 माइनस 20, ठीक। सो हम देख सकते हैं कि अब ये थोड़ा सा एक शक्ल बन रही है किसी फंक्शन की, तो इसको थोड़ा सा मज़ीद एलेबोरेट करते हैं, ठीक। सो अगर हम वेट को ले लेते हैं जी, एक्स ले लेते हैं, ठीक, वेट को हम एक्स ले लेते हैं, ठीक, और जो प्राइस है हमारे पास ये वाई है, ठीक। सो अब इसमें फंक्शन बनाना है हमने, ठीक। सो इसको अगर हम देखें तो 1 माइनस 1 इंटू 100 माइनस 100 माइनस 0, ठीक, इसमें आ जाता है, ठीक है। इसके लिए हमारे पास क्या आ जाएगा जी, 2। अच्छा, अब इसमें ये देखें 1 2 3 4 5, ये एक्स है, ठीक है। सो हम अब इसको थोड़ा सा जेनेरिक करते हैं, ठीक, या इसको एक दफ़ा और लिख लेते हैं हम 100 माइनस x माइनस 1 इंटू 5, ठीक। सो अब इससे क्या हमारे पास आ रहा है, ठीक, अब देखते हैं नेक्स्ट स्टेप को भी लिख लेते हैं, 3 इंटू 100 माइनस सॉरी, इसको थोड़ा सा 100 माइनस x माइनस 1 इंटू 5। अच्छा, अब x यहाँ पर भी देखें, ये भी x आ रहा है ना, ठीक है। सो इसको मैं नीचे ले आता हूँ, ठीक है, जेनेरिक हो जाएगा ये x इंटू 100 माइनस x माइनस 1 इंटू 5। अब x की वैल्यू हम इसमें मुख्तलिफ डालें, अगर हम 1 डालते हैं तो ये 1 आ जाएगा, 1 इंटू 100 माइनस, ये 0 हो जाएगा। फिर 2 डाल देंगे हम तो 2 इंटू 100 माइनस 2 माइनस 1 इंटू 5, ठीक है, यही चीज़ बन जाएगी 100 माइनस 5। इस तरीके से 3, तो ये हमारे पास, अब ये हमारे पास अगर हम देखें तो ये हमारे पास एक फंक्शन डेवलप हो गया, ठीक है। फंक्शन क्या है, जी ऑफ एक्स, ठीक। सो इसको ब्रैकेट्स को ओपन कर लें, 100 माइनस 5x माइनस 5 सॉरी प्लस 5, ठीक। सो ये क्या आ जाएगा, एक्स इंटू 105 माइनस 5x, ठीक, और इस x को भी अंदर ले जाएं तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, 105x माइनस 5x स्क्वेयर, ठीक। सो अब जो जी ऑफ एक्स हमारे पास आ जाएगा, ठीक है, जिसको हम क्या लिखेंगे, वाई इज इक्वल टू जी ऑफ एक्स, ठीक, वो सिंपल क्या बन जाएगा, 105x माइनस 5x स्क्वेयर, ठीक, फॉर x इक्वल टू 1 2 3 4 5, एंड वी नो दैट केस के लिए तो हमारे पास फिक्स प्राइस है, ठीक है, फॉर एक्स इक्वल टू 6 7 8 9 10, ठीक है। याद रखिएगा ये PMF नहीं है, ठीक है, ये PMF नहीं है, ठीक है, ये फंक्शन है, ठीक, याद रखिएगा ये क्या है, फंक्शन है, PMF नहीं है। सो ये फंक्शन कोई भी फॉर्म का हो सकता है, किसी भी शक्ल का हमारे पास हो सकता है, ठीक। सो क्योंकि x की जो रेंज थी हमारे पास क्या थी, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है, जो वेट ऑफ द पार्सल है, ठीक। सो 1 से 5 तक वेरिएबल प्राइस है, ठीक, और 6 से 10 तक फिक्स प्राइस आ जाती है, ठीक है, इस फंक्शन की, ठीक। सो दैट वाज रिक्वायर्ड फ्रॉम दिस फंक्शन, ठीक। अब कुछ बातें हम लिख लेते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक, जिसे हमें याद रखना चाहिए। पहला क्या है जी, डिटरमिन द प्रोबेबिलिटी मॉडल ऑफ डिराइव्ड रैंडम वेरिएबल, ठीक है, कि सबसे पहले हमने डिराइव्ड रैंडम वेरिएबल का जो है उसका प्रोबेबिलिटी मॉडल फाइंड करना है। कहाँ से फाइंड करना है जी, फ्रॉम द प्रोबेबिलिटी मॉडल ऑफ द ओरिजिनल रैंडम वेरिएबल, ठीक। सेकेंड पॉइंट जो हमें याद रखना है,
वो क्या है कि वी स्टार्ट विद पी एक्स ऑफ एक्स, ठीक है, जो हमारे पास पी एम एफ ऑफ एक्स है, एंड अ फंक्शन वाई इज इक्वल टू जी ऑफ एक्स, ठीक है, एंड वी यूज दिस इंफॉर्मेशन टू ऑब्टेन पी वाई ऑफ वाई, ठीक। अच्छा, अब हमारे पास जो थर्ड पॉइंट वो क्या है कि हमें याद रखना चाहिए कि रिमेंबर पी एक्स ऑफ एक्स डिस्क्राइब्स द प्रोबेबिलिटी मॉडल ऑफ अ रेंडम वेरिएबल, ठीक। अच्छा, फिर एक और चीज जो मैंने अभी बताई थी कि जी ऑफ एक्स कैन बी एनी फंक्शन, ठीक है, ये कोई भी फंक्शन हो सकता है, ये पी एम एफ नहीं है, ठीक है, सही होगी बात जी। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप क्या है कि सैंपल वैल्यू ऑफ वाई इज इक्वल टू जी ऑफ एक्स, ठीक, ये क्या होगा जी, परफॉर्म एन एक्सपेरिमेंट एंड ऑब्जर्व एन आउटकम एस फ्रॉम एस फाइंड एक्स द कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू ऑफ रेंडम वेरिएबल एक्स। फिर क्या है जी, ऑब्जर्व वाई बाय कैलकुलेटिंग वाई इज इक्वल टू जी ऑफ एक्स, ठीक, मीन्स कि हमारे पास जो रेंज ऑफ एक्स आती है, हम उसी, इस पूरे कहने का मकसद यह सिंपल वर्ड्स में कि हमारे पास जो रेंज ऑफ एक्स आती है उसी को हम यूज करेंगे रेंज ऑफ वाई फाइंड करने के लिए, ठीक है, उसको हम इस फंक्शन में डालेंगे और उसी के बेस के ऊपर हम निकालेंगे कि हमारे पास रेंज ऑफ वाई क्या आती है, मीन्स के प्रोबेबिलिटीज चेंज नहीं होंगी एज सच, किस सूरत में चेंज होगी थोड़ी बहुत वो आगे देखेंगे, लेकिन नॉर्मली प्रोबेबिलिटीज चेंज नहीं होंगी, ठीक, और हमारे पास जो है एक्स की जो रेंज है उसी को यूज करके हम वाई की रेंज फाइंड कर सकते हैं, ठीक। अच्छा, इसको समझने के लिए हम एक एग्जांपल देखते हैं, और एग्जांपल क्या है, बल्कि उससे पहले एक थ्योरम लिख लेते हैं, ठीक। थ्योरम क्या कहते हैं जी, फॉर अ डिस्क्रीट रेंडम वेरिएबल एक्स द पीएमएफ ऑफ वाई इज इक्वल टू जी ऑफ एक्स is py of y is equal to summation x g of x equal to y p x of x, ठीक। अब इस थ्योरम को भी समझ लेंगे हम, तो कैसे, हम इसके लिए एक एग्जांपल देखते हैं, दिस इज एग्जांपल 3.26। इसमें क्या कहते हैं जी कि जो हमने प्रीवियस एग्जांपल देखे 3.25, सो सपोज ऑल पैकेजेस वे 1, 2, 3 और 4 पाउंड्स, ठीक है,
कि हमारे पास जो पैकेजेस आए हैं ठीक, वो सिर्फ 1, 2, 3 या 4 पाउंड्स की हैं, और उनकी प्रोबेबिलिटी क्या है विद इक्वल प्रोबेबिलिटी, विद इक्वल प्रोबेबिलिटी ठीक है। अब हमने क्या करना है जी, फाइंड पीएमएफ एंड एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ वाई, दैट इज द शिपिंग शिपिंग चार्ज फॉर अ पैकेज। ठीक हुई बात जी। सो अब इसका पीएमएफ अगर हम लिखते हैं, ये एक्स हमारे पास जो आ जाती है पी एक्स ऑफ एक्स ठीक है, वो तो सिंपल आ जाएगी ठीक है, क्योंकि प्रोबेबिलिटी सबकी बराबर है फॉर एक्स इक्वल टू 1, 2, 3 और 4 के लिए ठीक, और 0 क्या होगा अदरवाइज ठीक। अब जैसे मैंने कहा था कि ये हमारे पास जो इन वैल्यूज के लिए, एक्स की इन वैल्यूज के लिए हमारे पास जो वाई है वो जी ऑफ एक्स, वो हमारे पास क्या था, हमने जो प्रीवियस एग्जांपल में फाइंड किया था फंक्शन ठीक है, दैट वाज 105 ठीक एक्स -5x² ठीक। अब हम इसमें ये वैल्यूज डालते जाएंगे ठीक है, एक्स की वैल्यू 1 ठीक है, सो हमारे पास क्या आ जाएगा स्मॉल वाई, स्मॉल वाई इज इक्वल टू जी ऑफ स्मॉल एक्स ठीक है। सो पहले 1 डालेंगे तो क्या आ जाएगा 105 -5 विच इज 100 ठीक। सो इस तरीके से हम निकाल लेंगे ठीक, इंप्लाइज दैट वाई इज इक्वल टू जी ऑफ 1 हमारे पास क्या आ जाएगा 100, जी ऑफ 2 हमारे पास क्या आ जाएगा ठीक है, हमारे पास इसको कैलकुलेट कर लें तो हमारे पास जी ऑफ 2 आ जाएगा 190 ठीक। इसी तरीके से जी ऑफ 3 हमारे पास क्या आ जाएगा, जी ऑफ 3 क्या आ जाएगा 270 एंड जी ऑफ 4 हमारे पास क्या आ जाएगा 340 ठीक। सो ये हम एक्स की ये वैल्यूज वो 1, 2, 3, 4 हैं, इनको यहाँ पर प्लग करते जाएंगे और हमारे पास ये वाई की रेंज आ जाएगी ठीक है। सो हमारे पास रेंज ऑफ वाई हमारे पास क्या आ जाएगी ठीक, वो हमारे पास क्या आ जाती है 100 ठीक, 190, 270 और 340 ठीक। अब क्योंकि जैसे मैंने बताया कि प्रोबेबिलिटी चेंज नहीं होगी और हर एक करस्पॉन्डिंग वैल्यू के लिए वाई की एक ही सिंगल वैल्यू आ रही है ठीक, सो इसका मतलब जो पी वाई ऑफ वाई है वो सिंपल आ जाएगा, पी वाई ऑफ वाई हमारे पास सिंपल आ जाएगा 1/4 ठीक है, एंड वाई इज इक्वल टू ये 100 के लिए भी 1/4 है, 190 के लिए भी ठीक है, ऊपर देखिए ना 100 एक्स की कौन सी कॉरेस्पॉन्ड करते हैं वैल्यू को 1 को ठीक है, और 1 के लिए प्रोबेबिलिटी के 1/4, इसी तरीके से 190 कॉरेस्पॉन्ड करते हैं 2 को और उसकी प्रोबेबिलिटी के 1/4, इसी तरीके से 270 कॉरेस्पॉन्ड करते हैं 3 को और इसकी प्रोबेबिलिटी 1/4 है, और इस तरीके से 4 जो है हमारे पास आ जाएगा ठीक। सो 190, 270, 340 एंड 0 अदरवाइज ठीक। अब हमने एक्सपेक्टेड वैल्यू, एक्सपेक्टेड वैल्यू का वही रिलेशन है जो हम पहले देख चुके हैं ठीक है, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ वाई विल बी सिंपल समेशन ओवर द रेंज ऑफ एस बिलोंग्स टू एस ऑफ वाई ठीक, वाई टाइम्स पी वाई ऑफ वाई ठीक। सो ये हमारे पास क्या आ जाएगा सिंपली, हमारे पास क्या आ जाएगा वाई पहला क्या है 100 इंटू 1/4 प्लस 190 इंटू 1/4 प्लस 270 इंटू 1/4 प्लस 340 इंटू 1/4। सो ये हमारे पास सम अप होके क्या आ जाता है 225 सेंट्स ठीक। कोई बात है, सो हाउ इजीली हमने देखा है कि हमने जो पी एम एफ ऑफ एक्स गिवन है उससे हमने पी एम एफ ऑफ वाई फाइंड कर लिया ठीक है। अच्छा एक और एग्जांपल देखते हैं, एग्जाम्पल 3.27 ठीक, ये भी कंटिन्यूशन है 3.25 की। इसमें क्या कहते हैं जी कि हमारे पास प्रोबेबिलिटी मॉडल गिवन है, प्रोबेबिलिटी मॉडल ऑफ एक्स क्या है हमारे पास 0.15 फॉर एक्स इक्वल टू 1, 2, 3, 4
एंड 0.10 फॉर एक्स इक्वल टू 5, 6, 7, 8, ठीक, एंड 0 अदरवाइज, मीन्स 9 और 10 पाउंड के पैकेजेस नहीं है हमारे पास, ठीक। सो इसका मतलब है कि 1 से 4 तक की जो आने की प्रोबेबिलिटी है, 1 से 4 पाउंड तक के पैकेजेस आने की प्रोबेबिलिटी 0.15 है, और इसी तरीके से 5 से 8 तक के जो पैकेजेस आने की प्रोबेबिलिटी है वो 0.10 है, ठीक। सो अब इसमें हमसे मांगा क्या हुआ है जी, व्हाट इज द पीएमएफ एंड एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ वाई, ठीक है, पीएमएफ एंड एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ वाई, ठीक। सो अब उसी तरीके से हमने फंक्शन फाइंड करना है, ठीक। पहले हमने सबसे पहला काम क्या करना है कि एस ऑफ एक्स तो हमारे पास गिवन है, एस ऑफ एक्स क्या है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीक है। सो एस ऑफ एक्स हमारे पास गिवन है, क्या है वो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीक। अब इसमें ये देखना है हमने कि जो हमारे पास y है, ठीक है, y इज इक्वल टू g ऑफ x, ठीक, हमारे पास गिवन है, ठीक, और वो क्या है, 105x माइनस 5x स्क्वायर फॉर x इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5 एंड 500 फॉर x इज इक्वल टू 6, 7, 8, 9, 10, ठीक। सो हमने यही जो x की वैल्यूज हैं इनको यूज करना है, पहले हम रेंज ऑफ y फाइंड कर लेंगे, ठीक है, पहले हम क्या करेंगे, रेंज ऑफ y फाइंड कर लेंगे, ठीक। सो 1 की पहले 1 डालेंगे तो g ऑफ 1 हमारे पास क्या आ जाएगा, ठीक है, हमने अभी कैलकुलेट किया था 100, ठीक है, g ऑफ 2 हमारे पास क्या आ जाता है, 190, g ऑफ 3 हमारे पास क्या आ जाएगा, 270, एंड g ऑफ 4 हमारे पास क्या आ जाएगा, g ऑफ 4 हमारे पास क्या आ जाएगा, 340, और इसी तरीके से जी एफ 5 हमारे पास क्या आ जाएगा, जी एफ 5 हमारे पास क्या आ जाएगा जी, 400, ठीक। अब जी एफ 5 के बाद जी एफ 6, अब ये हमारे पास 500 है, ठीक है, 6, 7, 8 तक, ठीक है, जी एफ 6, जी एफ 7, जी एफ 8, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, 500, ठीक है बात जी। सो हमारे पास रेंज ऑफ y आ गई, एस ऑफ y will be simple 100, 190, 270, 340, 400 and 500, ठीक। अच्छा अब इसमें ये याद रखना है कि ये जो ये है, ये हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correspond कर रही है जो x की वैल्यू से, ठीक है, यहाँ पे इसलिए लिखा है ताकि सिर्फ हम समझ सके, ठीक है। अब पी वाई ऑफ y हमने लिखनी है, ठीक है, सो पी वाई ऑफ y हमारे पास क्या आ जाएगी, पी वाई ऑफ y हमारे पास क्या आ जाएगी, ठीक है। अब 1 से 4 तक हमारे पास प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.15, ठीक, 0.15, ठीक, और y इज इक्वल टू 1 से 4 तक के लिए करस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या आ जाएगी, 100, 190, 270, 340, ठीक। अब 5 और 6, 7, 8 के लिए हमारे पास डिफरेंट आएगा, ठीक है, 5 के लिए ऊपर अगर हम ऊपर फंक्शन में जाएं तो 5 के लिए क्या है हमारे पास प्रोबेबिलिटी, 0.10, ठीक है, लेकिन इसमें करस्पॉन्डिंग जो x से हमारे पास y की वैल्यू आती है वो क्या है, 400, ठीक है। सो ये क्या आ जाएगा, 0.1 फॉर y इज इक्वल टू 400, ठीक है। अब इसको सेपरेट क्यों लिखा है, इस वजह से लिखा है क्योंकि 6, 7, 8 के लिए फिक्स्ड वैल्यू है, ठीक है, 6, 7, 8 के लिए प्रोबेबिलिटी कितनी है, 6, 7, 8 के लिए प्रोबेबिलिटी 6 के लिए 0.1 है, 7 के लिए भी 0.1 है, 8 के लिए भी 0.1 है, अब तीनों की सेम वैल्यू आ रही है ना, तीनों की सेम प्रोबेबिलिटी है 0.1, तो 0.1 प्लस 0.1 प्लस 0.1,
ठीक है, बजाय इसके कि हम इनको सेपरेट लिखें, हम क्या करेंगे, तीनों की प्रोबेबिलिटीज को ऐड कर देंगे 0.3, ठीक है। सो फॉर वाई इज इक्वल टू 500, ठीक है, फॉर वाई इज इक्वल टू 500, ठीक है। सो ये आ गई प्रोबेबिलिटी 0.3, ठीक है। समझ में आ गई बात कि ये 3.3 कहाँ से आया, 0.3 यहाँ से आया कि हमारे पास G6, G7, G8, ठीक है। अब 6, 7, 8 जो X की वैल्यूज हैं, ऊपर देखें हम तो X की 6, 7, 8 के लिए हमारे पास प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.1, मीन 6 के लिए 0.1, 7 के लिए 0.1, 8 के लिए 0.1, ठीक है। और इनकी जो कॉरेस्पॉन्डिंग फंक्शन की वैल्यू आती है वो 500 फिक्स है, ठीक है। जबकि 5 के लिए जो था हमारे पास, 5 के लिए थोड़ा डिफरेंट था, ठीक है, क्योंकि उसके लिए जो वैल्यू आ रही है एक्स की वो डिफरेंट है, ठीक, 400, और उसकी प्रोबेबिलिटी है 0.1। अब इसमें तीन पॉइंट्स के ऊपर, तीन जो वैल्यूज हैं एक्स की, उनके ऊपर हमारे पास 0.1 है, तो तीनों की प्रोबेबिलिटीज को हमने ऐड कर दिया, और ये तो हमने इसको वाई इक्वल टू 500 लिख दिया और जीरो अदरवाइज, ठीक है। सो जीरो अदरवाइज, ये तो हमारे पास आ गई इसकी क्या क्या आ गई हमारे पास, पी एम एफ ऑफ वाई। अब इसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ वाई निकलना, ठीक, इसको आप चेक कर सकते हैं, ये सम ऑफ वन होना चाहिए, ठीक है। सो 0.15 कितनी दफ़ा, 1, 2, 3, 4 दफ़ा, ठीक है, और फिर एक दफ़ा 0.1, ठीक है, तो 4 दफ़ा हो जाए तो 0.6, 0.7, 0.1.0, ठीक है। अच्छा, अब इसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू सेम वही रिलेशन है, ठीक है, एस बिलोंग्स टू एस ऑफ वाई, वाई टाइम्स पी वाई ऑफ वाई, ठीक। अच्छा, अब इसमें वैल्यूज पुट करते जाए हम सिंपली, ये क्या आ जाएगा जी, 100 इंटू 0.15 प्लस 190 इंटू 0.15 प्लस 270 इंटू 0.15 प्लस 340 इंटू 0.15 प्लस 400 इंटू 0.1 प्लस 500 इंटू 0.3। सो ये हमारे पास सम अप होके इसका आंसर जो आ जाता है, दैट इज 325 सेंट्स, ठीक है। आई एम होपफुल कि आपको समझ आ गया होगा, ठीक है, इतना मुश्किल नहीं है, जस्ट वी हैव टू बी विजिलेंट, ठीक है, कि कौन सी एक्स की कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू के लिए कौन सी वाई की वैल्यू हमारे पास आ सकती है, ठीक है, वही बात जी। अच्छा, एक और एग्जाम्पल देखते हैं, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, एक मिनट। अच्छा, इस एग्जाम्पल में देखते हैं हम क्या कहते हैं जी, इट इज एग्जाम्पल 3.28। द एम्पलीट्यूड वी वोल्ट्स ऑफ अ साइनोसाइडल सिग्नल इज अ रेंडम वेरिएबल विद पीएमएफ। पीएमएफ हमें गिवन है पी वी ऑफ वी, ठीक है, 1/7 फॉर वोल्टेज लेवल से -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, ठीक है, एंड 0 अदरवाइज, ठीक। सो ये ग्राफिकली हमारे पास आ गया, ठीक, फिगर में उसी तरीके से हम यहाँ पे मास से शो करना चाहिए हमें, ठीक है। अच्छा, अब क्या कहते हैं जी, लेट y इज इक्वल टू, फंक्शन हमें गिवन है y इज इक्वल टू वी स्क्वेयर बाय 2 वॉट्स, डिनोट द पावर ऑफ द ट्रांसमिटेड सिग्नल, फाइंड पी वाई ऑफ y, ठीक। सो इसमें हम देखते हैं कि जो s ऑफ v है हमारे पास वो गिवन है -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, ठीक। अब सबसे पहला स्टेप क्या है कि हमें एस ऑफ वाई निकालनी है, ठीक। सो उसके लिए हमारे पास वाई का फंक्शन गिवन है वी स्क्वेयर बाय 2, तो इसमें हम निकाल लेंगे एस ऑफ वाई, ठीक। सो -3 या +3 पुट करें, बल्कि इसको 0 से स्टार्ट करते हैं, 0 पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, 0, ठीक, 0 पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, 0। फिर इसमें 1 ऐड करेंगे तो 1/2, -1 ऐड करेंगे तब भी 1/2 ही आएगा, ठीक है, क्योंकि स्क्वेयर है, सो विच इज 0.5। इसी तरीके से 2 पुट करेंगे तो 2 स्क्वेयर बाय 2 है, ठीक, तो 2 स्क्वेयर क्या आ जाए, 4, 4/2 इज 2, और -2 पुट करेंगे तब भी 2 ही आएगा, ठीक। इसी तरीके का 3 पुट कर लेते हैं, 3 इज 9 स्क्वेयर, विच इज 3 स्क्वेयर 9, 9/2, 4.5। इस तरीके -3 भी पुट करेंगे तो हमारे पास 11। अब यहाँ पर यह बात नोट करने वाली है कि हमारे पास दो
वी की जो रेंज ऑफ वी है उसमें से दो वैल्यूज के लिए हमारे पास वाई की सिंगल वैल्यू आ रही है, ठीक है। सो ये चीज ध्यान में रखनी है अभी इस वक्त तक। ये हमारे पास रेंज ऑफ वाई आ गया, ठीक है। सो इसमें अगर हम देखें अब के जो हमारे पास फंक्शन गिवन है वाई इज इक्वल टू वी स्क्वेयर बाई टू, इसमें से अगर हम वी की वैल्यू निकालें, ठीक है। सो यहां से अगर हम देखें वी क्या आ जाएगा, वी इज इक्वल टू टू वाई प्लस माइनस, ठीक है ना, स्क्वेयर रूट है ना, तो स्क्वेयर रूट के साथ प्लस माइनस प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, ठीक है। सो ये हमारे पास क्या आ जाएगा वी। सो इसका मतलब है कि वी जो है हमारे पास प्लस टू वाई भी हो सकता है स्क्वेयर रूट, और वी जो है हमारे पास है माइनस टू वाई का स्क्वेयर रूट भी हो सकता है, ठीक। अब प्रोबेबिलिटीज हम देखें तो जीरो के लिए पी वाई ऑफ जीरो, ये अब इस पे प्रोबेबिलिटी कितनी आ रही है फंक्शन में 1/7, ठीक है। सो ये 1/7 आ जाएगी, ठीक है, सिंपल है प्रोबेबिलिटी इस पॉइंट पे तो। लेकिन जो बाकी पॉइंट्स है 0.5, 2, 4.5, अब 0.5 दो कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यूज को फाइंड कर रहे हैं ना, ठीक। मींस किन किन वैल्यूज को फाइंड कर रखे, किन किन कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यूज के लिए ले रहे हैं, टू वाई स्क्वेयर रूट, ठीक है, और दूसरी प्रोबेबिलिटी इसमें क्या आ जाएगी माइनस टू वाई, ठीक। सो इसका क्या मतलब हुआ कि इसकी भी 1/7 और 0.5 जो है वो 1 पे आ रहा है ना, तो प्लस 1 के लिए भी 1/7, माइनस 1 के लिए भी 1/7, 1/7 प्लस 1/7, सो 2/7। सिमिलरली 2 जो है हमारे पास y की जो वैल्यू आ रही है, ठीक, 2 के लिए ही प्लस 2 के लिए और माइनस 2 के लिए भी 1/7 प्लस 1/7 2/7। सिमिलरली 3 के लिए भी हमारे पास यही आ जाएगा। सो पी वाई ऑफ वाई हमारे पास फिर क्या बन जाएगा, पी वाई ऑफ वाई हमारे पास क्या आ जाएगा, सिंपली 1/7 कौन सी वैल्यू है फॉर वाई इज इक्वल टू 0 एंड 2/7 फॉर वाई इज इक्वल टू 0.5 टू 4.5 0 अदरवाइज, ठीक है। सो ऐसे फंक्शंस का आपने ख्याल करना है कि जब आपकी जिस वक्त रेंज जो है वो डिस्टिंक्ट ना आ रही हो, क्योंकि अगर हर एक वैल्यूज के लिए डिस्टिंक्ट आ रही है फिर तो कोई इशू नहीं है, स्ट्रेट फॉरवर्ड हमारे पास उसका पी वाई एफ आई आ जाएगा। लेकिन अगर डिस्टिंक्ट नहीं आ रही है तो हमें ये देखना पड़ेगा कि कौन सी वैल्यू कितनी दफ़ा रिपीट हो रही है, तो हमें उस कॉरिस्पॉन्डिंग प्रॉबिलिटीज को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है बात जी, सही। अच्छा इसको हम यहीं पे अभी रोक देते हैं, इंशाल्लाह इससे आगे नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। मज़ीद अगर आपको इसमें कोई चीज़ समझ ना आ रही हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक, और अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।